तो हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में बताने वाला हूँ कि जो व्हाट्सअप से मतलब जो किसी को हम मैसेज करते हैं तो मैसेंजर में हम क्लिक करते हैं तो कीबोर्ड आता है, वो मैसेंजर पूरा ढक जाता है। तो उसे ठीक कैसे करें? तो देन गाइस हमको व्हाट्सअप में जाना पड़ेगा दिखाने के लिए, ठीक है, कि किसे ढक रहा है और उसको सलूशन क्या है, उसी से हम बताएंगे, ठीक है। तो किसी एक को हम क्लिक करते हैं तो देन गाइस क्लिक करने के बाद हम मैसेंजर में क्लिक कर रहे हैं। देखिए मैसेंजर मेरा ढक चुका, क्लिक जैसे ही मैसेंजर में क्लिक किए तो मैसेंजर में मेरा ढक चुका। तो इसको हाय हेलो या कुछ भी लिखेंगे तो दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो अब दिखेगा नहीं तो वो बिकेगा कैसे? तो इसी तरह है, तो दिखेगा तभी तो हम शेयर करेंगे कि किधर से शेयर करेगा, किधर से नहीं शेयर करेगा, ठीक है। तो इसको हम पूरा बैक कर लेंगे, जो हाई लिखे हैं उसको हम बैक कर लेंगे। बैक करने के बाद जो सेटिंग का ऑप्शन है, ठीक है, सेटिंग में क्लिक करेंगे। ओहो, आप लोग भी सेटिंग में क्लिक कर दिए ना, इसको बैक कीजिए, ठीक है। बैक कर देंगे, सेटिंग को दबाए रखिए, ठीक है। जैसे दबाए रखेंगे तो इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो लास्ट वाला फ्लोटिंग, ठीक है, फ्लोटिंग में हम क्लिक करेंगे। जैसे फ्लोटिंग में क्लिक करेंगे तो मैसेज शो करने लगा। देखिए अब हाय हेलो कुछ भी लिखो आपका शो करेगा और आसानी से आप भेज सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट से सब्सक्राइब करना। तो बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।